Okay. Good evening to all of you. Good evening, sir. Okay. So last time I was doing expression for period of a satellite. Before going to expression of period, let me ask a few questions. I would like to ask Hussain Dagina. Tell me, GM can be replaced as what? Formula proper bolna Hussain Dagina. GM can be replaced as what? Which two quantities? Or small capital proper bolna? Sir, small G. Huh? Small G, capital R square. Yeah. Or equal to GH. Small r square. That's right. Lovely. Okay. I would like to ask G2, what is the formula for critical velocity? VC? G2, critical velocity ka formula? Yeah, tell me. Capital G aur wo sab aise bolna hai mere ko. Not G aise nahi. हाँ. सर वो अंडर रूट कैपिटल जी इनटू एम और सर नीचे सर अपॉन आर स्मॉल आर इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ कैपिटल जी इनटू एम अपॉन स्मॉल आर इज दिस राइट इनटू स्मॉल एम ना ओके नहीं सर कैपिटल कैपिटल तुमने बोला क्या हाँ सर मैंने बोला था ना सर सर कैपिटल जी कैपिटल जी बोला कैपिटल जी बोला लेकिन कैपिटल एम नहीं बोला Okay. Then I would like to ask Afif, what is the formula for period? Sir, two formula. There are two formula. Yeah. I told you to learn. Acha, one formula bol. Kaun sa hai yaad hai? Sir, T is equals to 2 pi r upon critical velocity. And that is the only formula you know. No other formula. T is equals to 2 pi sir under root small r cube upon gm. Bg small bg small g. Oh sir, capital. Or small m. Oh sir, capital M. So bolna. Why don't you speak capital? Because small g I'm using. That's why you must speak capital G. So these two formula you should know. हम लोग नोट दे रहे थे लास्ट टाइम नोट लिखा था इफ द सैटेलाइट रिवॉल्व्स वेरी क्लोज टू द अर्थ सरफेस एच इज द एप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 0 स्मॉल आर इज द एप्रोक्सीमेटली इक्वल टू कैपिटल आर ठीक का फॉर्मूला हो जाएगा 2 पाई स्मॉल आर के बदले कैपिटल आर अपॉन बीसी एंड 2 पाई रूट ऑफ कैपिटल आर क्यूब अपॉन जीएम स्मॉल आर विल बिकम कैपिटल आर इफ इट रिवॉल्व्स क्लोज टू द अर्थ सरफेस फिर नोट टू किया था हमने इक्वेशन 2 था उसका स्क्वायरिंग बोथ द साइड्स ऑफ 2 वी गॉट टी स्क्वायर इक्वल टू 4 पाई स्क्वायर अपॉन जीएम इनटू R cube. This constant into R cube. Therefore, T square proportional to R cube, which is nothing but Kepler's third law of planetary motion. Vaishnavi, don't worry at all. This is your first lecture and you are coming in between. Vaishnavi, are you there? Unmute yourself. Yes, sir. Don't worry at all. At first lecture, confusion is darna mat. Okay, sir. Okay. Now, you know, write down note 3. लिखा है ना यस सर हाँ ओके नाउ उसके बाद देखो नोट 3 In the expression P equal to 2 pi root of R cube upon GM, we can write GM equal to Sir, light R E A. G capital R square or Abhi gayi ki abhi bara hai? Nahi sir, hai. Sir, hai. Achha, abhi? Sir, gayi. Haan, sir. Okay.
जीएम इक्वल जी आर स्क्वायर और जी एच स्मॉल आर स्क्वायर. दिस इज नोट थ्री. Note 4. If A revolves around B, what is the period of A? 2 pi root of R cube upon G into mass of A or mass of B. I want to know that from you. यहाँ पे mass किसका आएगा? सब B का आएगा ना सर. क्यों B का आएगा भाई? A का river, A का period निकाल रहे हम लोग. सर capital M तो सर आपने बोला था कि जो earth का रहता है वो सर small वाला जो satellite का है. हाँ तो यहाँ क्या लिखो mass of? सर earth आएगा ना. अरे अब ये A और B earth को छोड़ दो. वेरी गुड आंसर. आई अप्रिशिएट मिस्टर जीतूलाल. बहुत अच्छा. फॉर अर्थ एंड सन फिर भी व्हाट इज पीरियड ऑफ अर्थ? 2 पाई रूट ऑफ रेडियस ऑफ ऑर्बिट ऑफ अर्थ क्यूब अपॉन जी इंटू मास. किसका आएगा बोलो यहाँ पे? सर सन. That's right. Lovely answer. And for moon and earth? Sir, earth. Moon and earth. Period of what? Earth or period of moon? The period of moon. That's lovely answer. I appreciate. Sab bachcha bachcha answer de rahe hain. Radius of moon ka orbit ka cube upon g into mass of earth. Ye bahut common mistake karte the bachche. Hamesha idhar mass of period of earth mein bhi mass of earth lete the. Mass of sun hai. You have to be very careful. बहुत अच्छा आंसर है. आई एम रियली हैप्पी विद यू पीपल. दैट्स द वे टू गो अहेड. मिटा दूं? सर कॉपीइंग. ओके कॉपी कर. ओके नो प्रॉब्लम. कॉपी करो आराम से. मैंने रिकॉर्डिंग कभी भी मेरी रिकॉर्डिंग नहीं होना तो मेरे को बोलने का सर आपने रिकॉर्डिंग चालू नहीं की है. जीतू अफीफ ओम सब लोग को बोल रहा हूँ. सब किसी एक को नहीं. कोनेन खाली बोल देने का रिकॉर्डिंग चालू कीजिए. हाँ, एक लेक्चर में पूरा मिस किया रिकॉर्डिंग का. मेरे को फॉर्मूले चाहिए टिप ऑफ द टंग पे. अगर आपको डॉक्टर इंजीनियर बनना है फॉर्मूले विल हेल्प यू. मिटा दूं कि नहीं अभी भी? रोशनी लिखा आपने? यस सर. ओके ओके अब बढ़ते हम लोग आगे. अब है ना एक क्वेश्चन लिखो. डिफाइन डिफाइन बाइंडिंग एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट. डिफाइन बाइंडिंग एनर्जी of a satellite. Number one at rest on the surface of Earth. And number two revolving around Earth. Revolving round the earth. और इतना लिखने के बाद सब लोग pen down, because I'm going to explain only once. और मैं देखता हूँ कौन answer देता है properly. कौन है class का माई का लाल? Let me see who is the best in the class. एक ही बार बोलूंगा मैं. ये वाला बोलूंगा फिर है ना ये इसका पूछूंगा इसका बोलूंगा. अपने मन से सोच के बताओ क्या होगा आंसर. I want to see how many of you can pick up. देखो ये suppose है earth. यह अर्थ और यहां पर है सपोज एक छोटी सी नन्ही सी सैटेलाइट मास है. ऑलराइट मुझे एक बात बताओ अगर मैं इसको फेंकू ऊपर इसको समझो ऊपर फेंकू व्हाट विल हैपन? व्हाट विल हैपन कॉमन सेंस से बोलो.
एनर्जी गिवन टू द सैटेलाइट इज नॉट सफिशियंट फॉर इट टू बिकम कम्प्लीटली फ्री. एनर्जी गिवन इज लेस. अगर मैं ज्यादा ज्यादा एनर्जी वेलोसिटी नहीं एनर्जी देते जाऊं तो डू एग्री स्टेज ऐसी आएगी, एक सर्टेन एनर्जी ऐसी आएगी जब वो इट विल गो आउट ऑफ द ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस ऑफ द अर्थ. एक एनर्जी है, प्लीज नॉट. मैं एग्जांपल देता हूँ, सपोज मैंने 5000 जूल दी पहले एनर्जी, तो ये यहाँ गई वापस नीचे, फिर 8000 जूल दी और ऊपर गई, फिर वापस नीचे, फिर 9999 जूल दी, ये ऊपर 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 जाते जाते फिर वापस नीचे गिर पड़ी 10,000 जूल दी. तो ये धीरे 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 बढ़ते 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 टक बाहर निकल गई 10,000 जूल. सो दिस एनर्जी इज कॉल्ड बाइंडिंग एनर्जी. टेल मी, इट्स अ वेरी हाई एनर्जी और वेरी लो एनर्जी? हाई एनर्जी. तो डेफिनेशन में इट्स अ डेफिनेशन में वर्ड आएगा मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी. इसमें वर्ड क्या आएगा डेफिनेशन में? मिनिमम और मैक्सिमम. मिनिमम रिक्वायर्ड टू एस्केप अर्थ सरफेस. नहीं, वर्ड क्या आएगा, मिनिमम या मैक्सिमम? अकॉर्डिंग टू यू मैक्सिमम. अफीफ, बाकी कोई बोल रहा है मिनिमम या मैक्सिमम? तुम क्या बोलते हो? आई थिंक मिनिमम. उष्णा, तुम क्या बोलती हो? तुम भी मिनिमम? सर मिनिमम. मिनिमम इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. मिनिमम इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. ओके, नाउ टेल मी व्हाट इज द राइट आंसर. मैक्सिमम. दिस इज व्हाट इज रॉन्ग. मिनिमम इज राइट. अबे ना सुनो, मिनिमम का हिंदी में मीनिंग क्या होता है? कम से कम. अब मुझे सिंपल बताओ, कम से कम कितनी एनर्जी चाहिए उसको? इधर 15,000 दूंगा तो टेल मी विल इट गो और नो? 15,000 50,000 भी दूंगा इधर दूंगा तो जाएगा या नहीं? यस सर. व्हाट इज द मिनिमम दैट शुड बी गिवन? 10,000. तो मिनिमम यानी कम नहीं, मिनिमम यानी कम से कम. मिनिमम यानी कम से कम. जैसे सपोज मार्च 6 है ना, वेकेशन में मेरे पास आया, बोले सर मैं है ना आपको क्लासेस में हेल्प करूंगा, मैं आपके क्लासेस में जो भी आएगा यू विल गिव मी, आई डू पेपर चेकिंग दिस दैट, मैं तो स्कॉलर हूँ, तो लेकिन सर मिनिमम मैं 5,00,000 पर मंथ लूंगा. मिनिमम वर्ड क्या यूज कर रहे हैं? वर्ड यूज कर रहे हैं मिनिमम, बट वॉट अमाउंट? 5,00,000 पर मंथ. तो मिनिमम यानी कम नहीं होता है, कम से कम होता है. कम से कम इतनी. तो एक बात ध्यान रखो, मिनिमम वर्ड आएगा डेफिनेशन में. तो अभी ना डेफिनेशन में बता रहा हूँ, it is defined as the minimum amount of energy that must be supplied to a satellite at rest on the surface of the earth so that it becomes completely free from the gravitational influence of the earth. That is to take from where to take it where? That is to take from surface of earth to a point at infinity. एक बार फिर से बोलता हूँ चलो, और इमीडिएटली आई एम गोइंग टू आस्क, धीरे धीरे बोलता हूँ. देखो इसका आंसर, इट इज डिफाइंड एज मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट मस्ट बी सप्लाइड टू अ सैटेलाइट एट रेस्ट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ सो दैट इट बिकम्स कंप्लीटली फ्री फ्रॉम ग्रेविटेशनल इंफ्लुएंस ऑफ द अर्थ. इतना बोल दिया मैंने, अब मुझे ये आंसर देगा देगी आज विधि नहीं है ना. आई वुड लाइक टू आस्क भार्गेश. ओ भार्गेश. यस सर. बोल सर. इट इज डिफाइंड एज द मिनिमम एनर्जी गिवन टू द सैटेलाइट सो दैट इट बिकम फ्री फ्रॉम द ग्रेविटेशनल इंफ्लुएंस ऑफ द अर्थ. देखो इसमें है ना, तुमने काफी अच्छा बोला, लेकिन मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट मीन सप्लाइड टू अ सैटेलाइट एट रेस्ट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. अच्छा, दूसरा चांस देता हूँ. जीतू आंसर बोल. जीतू सो इट इज डिफाइंड या एज द मिनिमम. बोलो. सो इट इज डिफाइंड एज द मिनिमम minimum energy required by the satellite to escape the earth gravity to escape the earth gravitational force. Meaning same aa raha hai. That's okay. Ab
पता है ना, मुझे इतना बताओ, इसकी डेफिनेशन मैंने दी हुई अभी ना लेक्चर के पहले, मैंने है ना फोटो खींच के भेजा है, तो यू कैन सी द डेफिनेशन ओवर देयर। इसकी डेफिनेशन में क्या चेंज आएगा? एनीबॉडी कैन टेल मी? रिवॉल्विंग सैटेलाइट में इट इज डिफाइंड एज मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट मस्ट बी सप्लाइड टू अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट। खाली इतना है, रेस्ट के बदले आएगा रिवॉल्विंग सैटेलाइट, सो दैट इट बिकम्स कंप्लीटली फ्री फ्रॉम द ग्रेविटेशनल इंफ्लुएंस ऑफ द अर्थ। दैट इज टू टेक फ्रॉम वेयर टू वेयर? एनीबॉडी कैन टेल मी दैट इज टू टेक फ्रॉम वेयर टू वेयर? From a point on the orbit, from a point on the orbit, surface पे नहीं, अब तो already दूर चली गई है, तो from a point on orbit to a point at infinity, orbit से infinity पहले वाले में, यहां से infinity, surface से infinity पहला वाला, दूसरा वाला point on orbit to infinity दूसरा वाला। I hope that's clear to everyone. उष्णा yes sir, कौन सी डेफिनेशन बोलो, एक कोई भी एक डेफिनेशन बोलो उष्णा। उष्णा रिवॉल्विंग अराउंड द अर्थ, बोल चलेगा। इट इज डिफाइंड एज द मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट शुड बी सप्लाइड टू अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट सो दैट इट बिकम्स कंप्लीटली फ्री फ्रॉम ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस ऑफ अर्थ। माय गॉड, सुपर्ब। अस्का उष्णा अस्का नहीं है क्या? उष्णा अस्का है कि नहीं? नो सर, उसको फोन मारे। आई डोंट नो सर, आई डोंट लाइक दिस टाइप ऑफ रिमेनिंग एब्सेंट। ओके, अब है ना, अब ऐसा लिखो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, ऐसा लिखो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स। सर शुड वी राइट द डेफिनेशन? डेफिनेशन की जगह छोड़ो ना, मैंने दिया है ना, टाइम बचाओ ना, मैंने लिखा है ना, यहाँ वहां पे लिख दो फ्रॉम सर नोट्स, सर पिक्चर सेंट इन द ग्रुप, पेंसिल में लिख के रखो सो दैट यू कैन राइट। इंपॉर्टेंट रिजल्ट, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, एट अर्थ सर्फेस इक्वल टू माइनस जी एम अपॉन कैपिटल आर, एंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट अ पॉइंट ऑन ऑर्बिट माइनस जी एम अपॉन छोटा आर। टेल मी व्हाट इज छोटा आर का फॉर्मूला विद बड़ा आर? ओम, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर छोटा आर विद बड़ा आर? ओम मिस्त्री यस सर, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर छोटा आर विद बड़ा आर? छोटा आर इक्वल टू आर बिग आर प्लस एच। दैट्स राइट लवली। All right, or third, you know, potential energy equal to gravitational potential into mass. Mass of satellite. It's nothing result. अस्का आई क्या? अस्का हैव यू कम? अस्का यस सर। अरे तुम क्या, तुमको इनविटेशन देना पड़ेगा क्या रोज? आई डोंट लाइक व्हाई यू डिडंट कम सर। बायो, बायो पढ़ रही थी? यस सर, वी हैव टेस्ट टुमारो एग्जाम। अच्छा ओके तो कम से कम बोलो तो सही कि मैं टेस्ट में हूँ। उसने भी आया, उसने तो आई है आज। ठीक है, I never knew about it, but later. Sir, I was copying. Sir, I was also copying. कितने लोगों ने कॉपी कर लिया है? Anybody who has copied?
No, sir. Anybody? No, none of you. Okay. Pehla to copy kar liya, pehla wala ki nahi? No, sir. Yes or no? First wala. Sir, first I had to write the formula. Kya re? Aisa likho gravitational potential. At Earth's surface. Equal to minus Gm upon capital R. Gravitational potential at a point on orbit. Minus Gm upon chota r. Potential energy equal to gravitational potential into mass of satellite. Sure. कॉपी कर लिया कि अभी भी रुकू थोड़ी देर बच्चों कर लिया पांच कॉपी किया ना सर आलोक कॉपी किया आलोक गुप्ता यस सर मोनिन कुरेशी हाँ सर हाँ ओके समझ गई ना समझ गई कौन समझ गई हाँ सर मैं समझ गई राइट ए क्वेश्चन डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर बाइंडिंग एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट एट रेस्ट on surface of Earth. Derive an expression for binding energy of a satellite at rest on the surface of Earth. देखो steps क्या होंगे बताता हूँ आपको. Understand steps involved. चार स्टेप में सॉल्व हो जाएगा. सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी निकालने की, फिर पोटेंशियल एनर्जी निकालने की, फिर टोटल एनर्जी निकालने की, विच इज एडिशन ऑफ के ई प्लस पी ई, और उसका आंसर आएगा नेगेटिव. यू नो नेगेटिव एनर्जी ऑफ एनी बॉडी मीन्स व्हाट? यस एनीवन कैन टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ पर्सन इज हैविंग नेगेटिव एनर्जी. Negative energy will mean with that much energy, it is bound with some other body. Whenever total energy is negative, means it is bound with that much energy, it is bound with the other body. जैसे एक एग्जाम्पल देता हूँ. सपोज जीतू बोलेगा मेरे पास -100 rupees है. -100 rupees है मतलब उसने उधार लिया है किसी के पास से. उसने क्या किया है? उधार लिया है. इसलिए उसका अब वो कभी फ्री होगा? जब 100 rupees दे देगा तो उसका मनी जीरो हो जाएगा. If anybody says I have +100 rupees, मतलब उसके जेब में है पैसा, उसका खुद का है. I'll say -100 rupees, मतलब उधार लिया हुआ है. Total energy is negative means that is the energy with which a body is bound with the other body. ये आया क्या बात समझ में? Yes sir. खाली एक लाइन बताओ. Total energy negative means what? With that much energy, body is bound with some other body. Clear? And binding energy. Remember, is nothing but total negative of total energy. Suppose a satellite is bound. Satellite ke paas total energy -10,000 joule hai. Matlab is 10,000 joule it is bound to the earth. That is total energy. Agar unbind karna hai, so it is you have to give minus of -10,000 joule.
मतलब अगर 10,000 जूल दे दिया तो इट विल बिकम फ्री फ्रॉम द इट विल बिकम फ्री फ्रॉम द देयरफॉर रिमेंबर बाइंडिंग एनर्जी इज नथिंग बट नेगेटिव टोटल एनर्जी. एक बार फिर से स्टेप्स इन्वॉल्व, पहले काइनेटिक एनर्जी, फिर पोटेंशियल एनर्जी, फिर टोटल एनर्जी विच इज सम ऑफ के ई प्लस पी. जब आप सेल कैलकुलेट करेंगे तो आंसर टोटल एनर्जी का नेगेटिव आएगा, विच विल मीन बॉडी इज टोटल एनर्जी नेगेटिव मीन्स व्हाट. जीतू, टोटल एनर्जी नेगेटिव का मतलब क्या? मतलब उसको ये मतलब होगी स्टेबल लेने के लिए उसको. वेरी बैड, वेरी बैड. कोनन, टोटल एनर्जी नेगेटिव मतलब क्या? बॉन्डेड टू एनी अदर एनर्जी. हाँ, इट इज बाउंडेड विद सम अदर बॉडी. विद दैट मच एनर्जी इट इज बाउंड विद द अदर बॉडी. जैसे टोटल एनर्जी ऑफ सैटेलाइट कम्स माइनस 10,000 जूल, मतलब सैटेलाइट इज बाउंड टू द अर्थ. अर्थ उसको छोड़ेंगे नहीं जब तक उसको 10,000 जूल नहीं मिलेगा. तब तक 10,000 जूल मिला तो छोड़ देगी, 11,000 मिला तो बोले आराम से जा, 15,000 बोलेगा फट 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 जा. ओके, तो देखो अभी मैं इसके डेरिवेशन करके बताता हूँ आपके सामने. सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, सिंस द सैटेलाइट इज एट रेस्ट, सिंस द सैटेलाइट इज एट रेस्ट, देयरफॉर टेल मी व्हाट इज इट्स काइनेटिक एनर्जी. जो बॉडी भाग ही नहीं रही है उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी बताओ? जीरो. जीरो, दैट्स राइट, दैट्स राइट. Very good answer, Conan Qureshi. I really liked it. Then, potential energy is given as. Potential energy का formula अभी दिया था ना, equal to what? Gravitational potential at Earth surface. At Earth surface. Into mass of satellite. So gravitational potential at Earth surface हमने देखा था minus g m upon अभी formula दिया था ना, capital R Earth mass छोटा m, so that will be minus g m upon capital R. What is the total energy? Tell me what is total energy? Sum of what and what? Kinetic energy plus potential energy. That's very good, Jitu. I appreciate kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy is zero. Potential energy is minus G M M upon capital R. That is equal to minus G M M upon capital R. Thus, total energy is negative, which means satellite is bound with this much energy, with this much energy. Minimum energy to unbind it is called, क्या लिखूं, इज कॉल्ड, एनीबडी? यस बोलो, इज कॉल्ड बाइंडिंग. दैट्स राइट, बहुत बढ़िया आंसर, बाइंडिंग एनर्जी. एंड देयरफॉर बाइंडिंग एनर्जी इक्वल टू माइनस ऑफ टोटल एनर्जी, दैट इज माइनस ऑफ माइनस जी एम एम अपॉन बड़ो आर. एंड देयरफॉर बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला ये रहा आपके व्हाइट बोर्ड पे. This formula you have to learn by heart. कितना इजी है, एक बार फिर से आपके सामने देखो. हमारा क्वेश्चन क्या था? हमारा क्वेश्चन था derive an expression for binding energy of a satellite at rest on the surface of the earth. All right? मुझे आलो क्वेश्चन क्या हुआ था खाली? क्वेश्चन एक्सप्रेशन फॉर आलोक गुप्ता, आलोक गुप्ता. यस सर, यस सर, यस सर. क्वेश्चन क्या था? ये क्या कर रहे हैं हम लोग, क्या कर रहे हैं, डिराइव क्या कर रहे हैं हम लोग?
सर वो बाइंडिंग एनर्जी का कर रहे थे किसके लिए कौन सी सैटेलाइट के लिए सैटेलाइट में क्या खास बात क्या है कौन सी सैटेलाइट के लिए बेटा रेस्ट सैटेलाइट सर हाँ रेस्ट एट द सरफेस ऑफ द वेरी गुड देखो नाउ सिंस द सैटेलाइट इज एट रेस्ट काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू जीरो पोटेंशियल एनर्जी इज गिवन एज पी इक्वल टू ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट अर्थ सरफेस इनटू मास ऑफ सैटेलाइट ये मैंने फॉर्मूला अभी अभी दिया माइनस जी एम अपॉन बड़ा इंटू छोटा है तो माइनस जी एम एम अपॉन कैपिटल टोटल एनर्जी सम ऑफ के ई प्लस पी के ई कितना है जीरो पी कितना है माइनस जी एम अपॉन कैपिटल माइनस जी एम अपॉन thus total energy is negative which means satellite is bound with this much energy minimum energy to unbind it is called binding energy is minus of total energy minus of minus that answer copy this down everyone copy this down fast कोई डाउट है बिंदास क्वेश्चन करो मेरे को खाली अपनी नई स्टूडेंट है ना जो आज आई है वैष्णवी सी मे बी फाइंडिंग इट टफ वैष्णवी चिंता मत करना जरा भी डोंट टेक स्ट्रेस वैष्णवी आर यू देयर यस सर स्ट्रेस मत लेना हो जाएगा सब बराबर यस सर अभी मैं तुमको क्वेश्चन भी नहीं पूछ रहा हूँ मुझे पता है कि यू यू हैव टू जॉइन लेट सो यू विल नॉट बी एबल टू गिव मी आंसर्स क्लियर आई विल स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चन एट द राइट टाइम जब मुझे लगेगा यस नाउ सी मस्ट हैव अंडरस्टूड कॉपी कर हो गया कॉपी कॉपी हो गया नो सर ओके आई हैव नॉट आल्सो रब्ड आउट होगा हुई गवा अरे हुई गवा का हाँ सर हुई गवा ओके जीतू का हो गया उष्णा उसने छोटी है लेकिन बहुत तेज काम करती है उष्णा यस सर हो गया ना कॉपी यस अच्छा उष्णा तुम अपने मन से बताओ अगला क्वेश्चन क्या होगा व्हाट मस्ट बी द नेक्स्ट क्वेश्चन अगला क्वेश्चन क्या होगा सोच के कौन बोल सकता है चलो सबको बोलता हूँ जनरल डिराइव एक्सप्रेशन फॉर बाइंडिंग एनर्जी ऑफ अ सैटेलाइट व्हिच इज ऑर्बिटिंग द अर्थ ग्रेट आंसर आफीफ आई लव्ड इट राइट डाउन द नेक्स्ट क्वेश्चन डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर बट लेट मी टेक गिव यू इंफॉर्मेशन टुडे फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ मुंबई 5,000 से ज्यादा कोरोना केस आए हैं मुंबई के अंदर एंड दैट टू अप टू 6 PM 6 घंटे अभी बाकी है 12 बजने में तो 12 बजे तक कितना होगा मालूम है इट्स अ रिकॉर्ड इसलिए यू नो आई एम रियली वरीड अबाउट व्हाट विल हैपन फ्यूचर में तो जरा तुम लोग संभल के रहो इधर उधर घूमो मत घर में रहो पढ़ाई करो और क्वेश्चन हमारे पास भेजते रहो हाँ अगला क्वेश्चन लिखो डिराइव 15-20 साल दो दो डोज जब लेंगे ना उसके बाद में खत्म हो जाएगा कोरोना दो डोज के बाद खल्लास
ऑल राइट, इसके बाद लिखो डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर बाइंडिंग एनर्जी ऑफ अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट. बाइंडिंग एनर्जी ऑफ अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट. Tell me, can I say satellite is a trash, therefore kinetic energy is zero? Bolo. Agree? Revolving satellite is a trash, therefore kinetic energy is zero. Agree or no? Ki tum log na bologe, no sir, it we don't agree with you. So it is in circular motion. तो इट इज नॉट वेलोसिटी, इज नॉट जीरो. सर जब रेस्ट पे था ना अर्थ पे, तब बोल सकते थे आप काइनेटिक एनर्जी. अब तो वो रिवॉल्व कर रहा है सर, हाउ कैन काइनेटिक एनर्जी बी जीरो? इट पजेस वेलोसिटी. सो सर काइनेटिक एनर्जी कैन नॉट बी जीरो. सो टेल मी, कैन आई से काइनेटिक एनर्जी ऑफ द सैटेलाइट इज गिवन एज काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू हाफ एम वी सी स्क्वायर. क्लियर है? एग्री? हाफ एम वी सी स्क्वायर. अरे कोनन बोर हो गए क्या ब्रदर? आई एम बोर्ड. कोनन कुरेशी? अरे कोनन क्या बोर हो गई तुम? चलो अभी क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछता हूँ तुमको. ये सब तुम लोग लिखते हो चैट में? बिंदास सर भी देखते हैं. आई एम बोर्ड. अरे सर लेक्चर के लिए बोर नहीं हुई मैं. तो किसके लिए हुई? वो मैंने ऐसे तो बहाना. अब बताओ बताओ किसके लिए हुई, किसके लिए हुई, बताओ जल्दी. आई डोंट लाइक दिस. ओके सो हाफ एम बी सी स्क्वायर. हाफ एम बी सी का फॉर्मूला क्या बेटा? सब लोग बोलो. स्क्वायर रूट ऑफ कैपिटल जी इनटू कैपिटल एम अपॉन स्मॉल आर. तो स्क्वायर रूट ऑफ कैपिटल जी इनटू कैपिटल एम अपॉन स्मॉल आर का होल स्क्वायर. सो दैट इज नथिंग बट हाफ G M M upon R or side element G M M upon 2 R. This is what is kinetic energy. Gravitational potential at a point on the orbit. इसमें थोड़ा सा change करना पड़ेगा. मैं blue से change कर देता हूँ. Blue से at a point on orbit. Anybody can tell me what will arrive here? क्या change आएगा? Who can tell me the change in this? आंसर दे दिया था. अगर तुमने सुना होगा तो दैट इज द राइट आंसर. क्या क्या बोली? बस इतना फर्क होगा और मेरे ख्याल से हमारे पास वक्त की कमी है. ओके व्हाट इज द टोटल एनर्जी? टोटल एनर्जी क्या है? काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी. व्हाट इज द काइनेटिक एनर्जी? जीएमएम अपॉन 2r. सो दिस विल बिकम माइनस जीएम अपॉन 2r. दस टोटल एनर्जी इज नेगेटिव व्हिच मींस सैटेलाइट इज बाउंड with this much energy. Minimum energy required to unbind it is called binding energy. So binding energy ka formula aayega minus of minus gm upon donor, that is donor. Take note, if revolve close to kya hoga? If revolve close to answer mein kya change aayega batao anybody? Kya answer aayega? Sir capital R. That's right. Only Afif has become original form में आ गया. Afif जो पहले था वो. बाकी कोई आंसर नहीं दे रहा है. अरे two capital R नहीं दिख रहा है ना शायद.